www.attableek.com, the reviver of Iman. Alhamdulillah, ala inamati wa ihsanati, alladhi khassasna min makhluqati wa masnuati. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la. Wa ashhadu anna sayyidina wa maulana wa habibana wa karimana wa shafiyana Muhammadan abduhu wa rasuluh. الذي أرسل إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. قال النبي صلى الله عليه وسلم: الصوم لي وأنا أجزي به، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. محترم علماء كرام، معزز بزرگان کی نوجوان بھائی، اللہ رب العزت کا بہت بڑا شکر اور احسان ہے کہ اس نے اپنے فضل و کرم سے ہمیں رمضان جیسا متبرک مہینہ پانے کی توفیق عطا فرمائی، اور اس مبارک مہینے میں جو اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کو متوجہ کرنے والے اعمال ہیں ان کے ادا کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے، وہ اپنے فضل و کرم سے ہماری ان ناقص عبادات کو جو اس قابل تو نہیں ہیں کہ قبول کی جائیں، لیکن وہ اپنے نیک بندوں کے صدقے اور توفیق اور اس مبارک مہینے کے وسیلے سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ انہیں قبولیت کا شرف عطا کرے. یہ مبارک مہینہ جو رمضان کا مہینہ کہلاتا ہے، رمضان کو رمضان کہتے بھی اس لیے ہیں کہ رمضان کے معنی جلا دینے کے آتے ہیں، چونکہ یہ مہینہ گناہوں کو بھسم کر دیتا ہے، جلا دیتا ہے، ختم کر دیتا ہے اگر اس کا احترام کیا جائے، اس لیے اسے رمضان کہا جاتا ہے. اور رمضان کا مہینہ اللہ کا مہینہ کہلاتا ہے، جیسا کہ شعبان کا مہینہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مہینہ کہلاتا ہے. اور اس کہلانے کی وجہ یہ ہے کہ اس مہینے میں جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بہت روزے رکھا کرتے تھے اور رمضان کے لیے تیاری فرمایا کرتے تھے. اور رمضان اللہ کا مہینہ اس لیے کہلاتا ہے کہ اس میں ایک خصوصی پروگرام نشر کیا جاتا ہے گورنمنٹ آف اسکائے کی طرف سے، آسمانی حکومت کی طرف سے ایک مخصوص پروگرام پورے مہینے رحمتوں کا، مغفرتوں کا، ان کے انعامات کا جاری رہتا ہے، بارش کی طرح برستا ہے. ہمیں وہ رحمتیں جو بارش کی طرح برس رہی ہیں وہ نظر نہیں، ہمیں بارش تو نظر آتی، اگر آسمان سے بارش ہونے لگے تو چونکہ وہ ایک مادی چیز ہے، نظر آنے والی چیز ہے، تو وہ بارش تو ہمیں نظر آتی ہے، اس کی آواز بھی سنائی دیتی ہے، پانی بہتا ہوا بھی نظر آتا ہے، لیکن ایک روحانی بارش ہوتی ہے، ایک معنوی بارش ہوتی ہے، ایک اللہ تعالیٰ کے انعامات کی بارش ہوتی ہے. وہ مادی بارش نہیں ہے، روحانی اور معنوی بارش ہے، اس کی آواز بھی سنائی نہیں دیتی، وہ محسوس نہیں ہوتی، لیکن وہ پروگرام نشر ہو رہا ہے، وہ رحمتیں برس رہی ہیں. اور پورے عالم میں اس مہینے میں ان کو اللہ تعالیٰ نے عام کر دیا ہے، چاہے ہماری آنکھیں دیکھیں یا نہ دیکھیں، اور چاہے ہمارے کان سنیں یا نہ سنیں. میں مثال دیا کرتا ہوں کہ اگر اس وقت ہم یہاں بیٹھ کر یہ کہیں کہ اسی مسجد کے ہی جماعت خانے میں، یہیں اسی جگہ جہاں آپ بیٹھے ہوئے ہیں، یہاں انڈیا کی خبروں کی آوازیں چل رہی ہیں،
यहाँ फला जगह की खबरें नश्र हो रही हैं, अमेरिका से जो भी ब्रॉडकास्ट हो रहा है, जो खबरें रिलीज हो रही हैं, वो यहाँ आ रही हैं। तो आप ये कहेंगे बिल्कुल गलत है, यहाँ तो कुछ भी नहीं आ रहा, पहले साइलेंट। लेकिन अगर आप यहाँ मस्जिद में रेडियो लाकर ऑन कर दें तो जिस जगह की खबरें आप सुनना चाहें उतने क्लास ऊंचाई पर मतलब साइकिल्स पर जितनी खबरें उड़ रही हैं, जब वो नंबर आप मिला देंगे तो यहीं सब पे बैठे बैठे उस आवाज को सुनेंगे या नहीं सुनेंगे, उस आवाज को, उस किरात को, उस गाने को, उस ड्रामे को, उस नाटक को, जो भी प्रोग्राम उस पर चल रहा है वो यहाँ सुनाई दे। लेकिन क्यों सुनाई नहीं दे रहा है हमें, हमारे पास वो डब्बा नहीं, हमारे पास वो रेडियो नहीं है, वो ट्रांसिस्टर नहीं है जो उस प्रोग्राम को कैच करता है, पकड़ता है। अगर हम वो लाकर यहाँ ऑन कर दें तो वो यहाँ सुना देगा, मस्जिद में सुना देगा। तो जो चीज उसको कैच करती है वही सुना सकती है दूसरी को। यहाँ ये डब्बे रखे हैं, ये थोड़ी सुनाए, ये डब्बे रखे हैं या कुर्सी रखी है या माइक रखा है या मेंबर बैठा, ये थोड़ी सुना दे। या और कोई आप बड़ी अलमारी लाकर रखते हैं और ये कहें ये रेडियो से बड़ी है, वो सुना देगी, वो नहीं सुनाए। क्योंकि उसमें उस प्रोग्राम को जो इतनी ऊंचाई पर नष्ट किया जा रहा है, उसको पकड़ने के लिए जिन आलात और मशीन की जरूरत, वो उसमें लगे हुए नहीं, इसलिए वो नहीं पकड़। तो अल्लाह ताला का एक मखसूस प्रोग्राम इस महीने में, चूंकि ये महीना 11 महीने के बाद आता है, साल भर के बाद आता है, उसमें इस्लाम की अहम तरीन इबादत रोज़ा, जो नमाज ही की तरह एक फर्ज इबादत है, वो पूरे महीने मुसलसल अदा होती है। तो उसकी खातिर एक अहम प्रोग्राम आसमानी हुकूमत गवर्नमेंट ऑफ इस्काय नश्र करती है और उनको पूरे फोर्स के साथ पूरे आलम में छोड़ देती है। जिसके कल्ब में वो मशीन लगी हुई हो, वो ट्रांसिस्टर लगा हुआ हो, वो पकड़ सकता है, और जिसके लगा हुआ नहीं है वो नहीं पकड़ सकता। अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम, औलिया अल्लाह, बुजुर्गान दीन, अब्दाल अख्ताब, ये जो ऊंची शख्सियात हैं जिन्होंने गुनाहों से सरफ नजर कर कर अपने कल्ब को मुजल्ला और मुसफा कर लिया है, वो उस प्रोग्राम को पकड़ते, वो देखते, वो फरिश्तों को चलता फिरता देखते, वो उन बारिशों को बरसते हुए देखते, उनको नजर आता है, वो कहते हैं कि हम देख रहे हैं, तुम्हारे आंख ही कहाँ है कि तुम देखो। वो इस आंख से नजर नहीं आता जो चेहरे पर लगी हुई है, वो उस बातनी आंख से नजर आता है जो दिल में लगी। दिल की आंख से नजर आने वाली चीजें इस आंख से नजर नहीं आती, वो दिल की आंख ही से देखी जाती। मेराज में भी हुजूर के अल्लाह रब्बुल इज्जत के दीदार के बारे में अहादीस में जो सहाबा की माबैन इख्तिलाफ है, उसमें सहाबा की एक जमात इस तरफ गई है कि हुजूर ने वो दीदार कल्ब की आंख से किया है। अल्लाह ताला बातनी चीजों का दीदार और बातनी चीजों को दिल के कान और दिल की आंख से सुना जाता है। ये मादी और जाहिरी आंख तो जाहिर की चीजों को सुनती है, जिनके पास वो आंखें वो देखती। एक सहाबी वुजू फरमा रहे हैं, उनकी पूरी दाढ़ी में एक ही बाल, एक बास के यहाँ बाल नहीं होते, यहाँ नहीं होते, यहाँ नहीं होते, यहाँ भी बास के कम होते, उनके सिर्फ एक ही बाल था, वो लंबा सा था, बाकी बाल निकले ही नहीं थे। पानी की आदत है, उसको जरा सा सहारा मिल जाए तो उसी से टपकता है। तो वो जब चेहरा धो रहे थे वुजू में, तो वो चेहरे का पानी, वो एक बाल था उसकी साइड पकड़कर और एक नल की तरह तो लारी की तरह वो टपक रहा था ड्रॉप बाय ड्रॉप उस बाल के सहारे से। हुजूर देख रहे थे उस मंजर को, तो हुजूर मुस्कुराए। वो सहाबी ने गौर किया कि हुजूर मुझे देखकर क्यों हंसे, क्यों मुस्कुराए, कोई मैंने बात नहीं की, कोई ऐसा फेल नहीं किया, आखिर वजह क्या। उन्होंने बहुत गौर किया, उनको ऐसा लगा हुजूर मुस्कुरा क्यों रहे थे मुझे देख देख कर। तो उनकी समझ में कोई बात नहीं आई, तो उन्होंने ये सोचा कि मुझे ऐसा लगता है कि सिर्फ ये जो एक बाल है मेरा, ये पानी चूंकि कतरा कतरा ड्रॉप ड्रॉप इससे टपका,
शायद इस मंजर को देखकर जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुराए हों और तो कोई बात समझ में नहीं आई। चुनाचे एक ही कवाल था, उन्होंने यूं पकड़ के खींच दिया और निकल गया। दूसरी मरतबा जब वो हुजूर की खिदमत में तशरीफ लाए तो आपने फरमाया, अरे वो तुम्हारा बाल क्या हुआ? तो उन्होंने अर्ज किया कि हजरत वो मेरे डायरी में एक ही बाल निकला था और उस दिन मैं वजू कर रहा था तो आप मुझे देखकर मुस्कुराए, तो मैंने सोचा क्या वजह होगी हुजूर मुझे देखकर क्यों मुस्कुरा रहे हैं। मेरी समझ में कोई बात नहीं आई, मैं ये समझा कि शायद ये एक बाल है पूरे चेहरे पर और उसमें से ये पानी का खतरा टपकता है, शायद हुजूर के मुस्कुराने की वजह यही हुई होगी। तो मैंने तो पकड़ के खींच दिया एक ही बाल। हुजूर ने फरमाया, वफ़ो तुमने क्या किया, एक अजीब बरकत की चीज़ ख़त्म कर दी। मैं तो इसलिए मुस्कुरा रहा था कि जब तुम वजू कर रहे थे और उस एक बाल को पकड़ कर पानी साइड पकड़ कर और जो खतरा भाई खतरा जा रहा था तो मैं देख रहा था कि 12 फरिश्ते उस में से खतरे को लेने के लिए आपस में कंपटीशन कर रहे हैं। ना वो अपना हाथ करता है, वो अपना हाथ करता है। तो फरिश्तों के उस मंजर को देख कर मुझे हंसी आई। ये बंदे को तो नजर नहीं आता, उसे अगर ये मालूम हो जाए कि इस पानी को किस तरह लिया जा रहा है तो अब वो फरिश्ते हमें तो नजर नहीं आते, हमें तो नजर नहीं आते। जिनकी दिल की आंखें खुली उन्हें नजर आते। जिब्राइल अलैहिस्सलाम आते थे हुजूर से बातचीत फरमाते और नजर नहीं आते थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नजर आते। तो कुछ चीजें ऐसी हैं कि जो आसमानी हुकूमत की जानिब से नश्र की जा रही हैं लेकिन हमारी बातिन की आँख दिल की आँख खुली हुई नहीं है, दिल के कान खुले हुए नहीं है, हमारा दिल साफ नहीं है, हमने उसको गंदा कर लिया है, उसमें पोल्यूशन जमा हो गया है, वो मुजक्का नहीं है, गलत बातें सोच सोच कर हसद और जलन, कीना और कपट, झूठ और गइबत, ये बुराइयां कर करके इन आंखों से बुरी चीज देख देख कर हमने इस आंखों को इस काबिल ही नहीं छोड़ा कि ये आंखों के पर्दे उतने पाकीज़ा होते कि वो उसको देख सके। हमने गंदा कर लिया। जिन लोगों ने गंदा नहीं किया वो अपने आप को महफूज रखते हैं हराम ग़िज़ा से, वो महफूज रखते हैं अपने कान को हराम सुनने से, वो महफूज रखते हैं अपनी आंखों को हराम देखने से। उनको एक ऐसी नूरानियत हासिल होती है, वो बातिन की चीजों को देखते हैं, बातिन की चीजों को सुनते हैं और बातिन की चीजों को महसूस करते हैं। उनको ये नेमत अल्लाह ताला अता फरमाते हैं। जब वो इस पर कंट्रोल करते हैं तो उसके बदले में अल्लाह ताला ये अता। रोजा साल भर की इबादत थी, साल भर के बाद आ रहा था और इबादतें तो नमाज डेली होती है, रात में भी होती है, दिन में भी होती है, रोजाना होती है। रोजा ले दे के 11 महीने के बाद आ रहा है, फर्ज रोजा है, अल्लाह के साथ उसको खुसूसी ताल्लुक है। अल्लाह नहीं खाते बंदा भी अल्लाह के हुक्म से 14.5 घंटे आजकल नहीं खा रहा, अल्लाह नहीं पीते बंदा भी अल्लाह के हुक्म से 14.5 घंटा नहीं पी रहा है, अकल शुर्ब बिहार तीनों चीजों से रुका हुआ है, उसकी फितरी ऐसी जरूरतें जिसके बगैर वो जिंदा नहीं रह सकता, उसने अल्लाह के हुक्म से एक वक्त के लिए उन चीजों को छोड़ दिया है, वो उनको इस्तेमाल नहीं करता। वो चीजें जो उसके लिए हलाल है, खाना हलाल है, पीना हलाल है, औरत हलाल है, वो हलाल चीजें भी उसने अल्लाह के रोक देने की वजह से 14.5 घंटे वो उन हलाल चीजों से अपनी ममलूक चीजों से, उसने किसी की रोटी चुराई नहीं है, किसी का पानी चुराया नहीं, उसकी अपनी गाड़ी पसीने की कमाई की रोटी और पानी है और उसकी मनकुआ बीवी है जो उसके लिए हलाल है, उसने अल्लाह के कहने से हलाल चीज को भी एक महदूद वक्त के लिए छोड़ दिया और एक महीने तक वो इस पर अमल करके अल्लाह ताला उसको ये ट्रेनिंग देना चाह रहे हैं, ये तरबियत कर रहे हैं कि जब हमारे कहने से तुम हलाल चीजें
रोजाना एक महीने तक इतने घंटे छोड़ते हो तो हराम चीजें तो तुम्हें बदरजे वाला छोड़ देना चाहिए, हराम माल तो बदरजे वाला छोड़ देना चाहिए। जब हलाल उनके कहने से छोड़ देते हैं तो हराम उनके कहने से क्यों नहीं छोड़ना। हराम से उन्होंने हमेशा के लिए रोजा रखवाया, ना हराम सुनो ना हराम देखो ना हराम खाओ, तुम अगर हमारे कहने से ऐसा करोगे तो हम तुम्हें ऐसी चीजें खिलाएंगे कि दुनिया में उसका तुम तसव्वुर नहीं कर सकते। तुम दुनिया के खानों को भूल जाओगे कि ये कहने लगोगे कि उनको खाना कहा किसने था, वो खाने ही नहीं थे, खाने ये है जो जन्नत। तुम दुनिया के इंतहाई डेकोरेट और कीमती मकानों को भूल जाओगे जब जन्नत के मकानों को देखोगे और ये कहोगे कि हमसे गलती हो गई कि हमने उन्हें मकान समझा और उनकी कंपटीशन में लगे रहे। मकान तो ये, वो कपड़े वो देंगे उस वक्त पता चलेगा कि दुनिया में पूरी तरक्की करने के बाद भी हम वैसा कपड़ा न बना सके जो अल्लाह ने जन्नतियों के लिए अपनी मुट्ठी में छुपा रखा। वो अभी दिखाते नहीं, कुरान में है ला तालम नफ्सुन मा उख्फिया लहुम, आदमी को पता नहीं है कि हमने अपनी मुट्ठी में उस जन्नती के लिए क्या छुपा रखा। ऐसे मकान जो कभी उन्होंने देखे नहीं होंगे, वन पीस मकान होगा, एक मोती का मकान होगा, पूरी बड़ी हवेली एक मोती की, कोई जोड़ उसमें मकान में नहीं। और एक एक घंटे पे वो कलर बदले, और ऐसा कि अगर वो येलो हो गया पीला तो उसकी हर चीज पीली, पूरा पूरा उसका फर्नीचर पीला, उसके पूरे बर्तन पीले, हत्ता के चम्मच तक पीले। और जब वो ग्रीन हो जाएगा तो उसकी हर चीज ग्रीन। उन मकानों को देखकर कयामत तक तरक्की किए हुए वो मकान जो कयामत के करीब तक पूरी दुनिया साइंस में तरक्की करके बना चुकी होगी, वो सारे मकान हेच हो जाएंगे। पर जन्नत का मकान देखते वो ऐसा मकान, वो ऐसे कपड़े होंगे कि दुनिया का कोई कपड़ा उनका मुकाबला नहीं कर सकता। वो कभी मैले ही नहीं होंगे, पुराने ही नहीं होंगे, उन पर मैल ही नहीं जमेगा। ऐसे कपड़े अल्लाह ताला अता फरमाएंगे। एक दरख्त है जन्नत में तूबा का, हर जन्नती के घर में उसकी एक शाख होगी और उस शाख पर मटके के बराबर फल लगेगा और वो चट से खुलेगा, उसमें सैकड़ों जोड़े उस जन्नती के जिस्म के बिल्कुल मुताबिक सिले तैयार होंगे, वो जिस जोड़े को चाहे पहने। वहां हर चीज तखय्युल के ताबे कर दी जाएगी, वहां असबाब और कस्ब कुछ नहीं, जहां आप सोचेंगे फौरन वो चीज हासिल आते हो जाए, यहां उसका आप तसव्वुर भी नहीं कर सकते। वहां जो फल मिलेंगे दुनिया का कोई बड़े से बड़ा फल जन्नत के फलों का मुकाबला, वहां तो शाख पर अगर एक फल लगा हुआ है और जन्नती ने उसको तोड़ा तो एक सेकंड भी वो जगह शाख की खाली नहीं रहेगी, फौरन दूसरा फल उसकी रिकवरी कर। यहाँ तो शाख में से फल तोड़ लो साल भर के बाद आएगा, छह महीने के बाद आएगा, वहां ऐसा नहीं है। जन्नत की जिस प्लेट में से फल उठा लिया गया दूसरा फल उसी जगह रिकवरी करेगा, मौजूद नहीं। एक फल अगर मुंह में है और उसी वक्त किसी दूसरे फल को दिल चाहा तो उसी में वही मजा आने लगेगा जिस फल को आपका दिल चाहा। यानी वहां की नेमतें कैसी होंगी, मकान कैसे होंगे, कपड़े कैसे होंगे, बर्तन कैसे होंगे, हमको तो कुरान के माना आते नहीं, वरना उनके तस्करे कुरान में आते रहते हैं आयतों में कि कपड़े कैसे होंगे और जन्नत कैसी होंगी। यहाँ कुरान में आता है, वो पढ़ा जाता है, लेकिन हमें इतनी फुर्सत कहाँ है कि अल्लाह का ये आखिरी सहीफा जो हमारे नाम आया है हम उसे समझे तो सही कि उसमें लिखा था। दुनिया की कोई नेमत जन्नत की नेमत का मुकाबला नहीं कर सकती। ऐसी नेमतें वहां अल्लाह ताला ने अपने नेक बंदों के लिए तैयार कर रखी है। दुनिया के आला से आला गाने वाले और म्यूजिक बजाने वाले पर बजाते रहे और कयामत तक तरक्की कर ले, ऐसा म्यूजिक वो नहीं बजा सकेंगे जितना के कानों को अच्छा लगने वाला और दिल में अट्रैक्शन पैदा करने वाला म्यूजिक जन्नत के दरख्तों के जब पत्ते हिलेंगे तो वो एक दूसरे से टच होकर ऐसा म्यूजिक पैदा करेंगे कि दुनिया में ऐसा सुना ही नहीं। अगर आपको दुनिया की नेमतें खानी है, दुनिया की नेमतों में ही अपने आप को मसरूफ रखना है और उनकी तरफ तवज्जो नहीं करनी है तो ना करिए। पैगंबर की खबर और कुरान की खबर तो यही,
कि दुनिया में कंपटीशन मत लगो, इसमें मत लगो। तुम्हें अगर कंपटीशन करना है तो आखिरत की नेमतों के लिए कंपटीशन करो, यहाँ तो जिंदगी गुजर जाएगी। आँख पर कंट्रोल करो, कान पर कंट्रोल करो, हम तुम्हें वहां वो नेमत सुनवाएंगे और देंगे ऐसी कि जिसका तुम यहाँ तसव्वुर भी नहीं कर सकते। यहाँ थोड़ा अपने आप को एडजस्ट करना पड़ेगा, कंट्रोल करना पड़ेगा वहां की नेमत हासिल करने के लिए, फिर वो अता फरमाएंगे ऐसी चीजें जन्नत में अता फरमाएंगे कि उसका तसव्वुर नहीं। जन्नत में ऐसी औरतें अता फरमाएंगे कि दुनिया में उसका तसव्वुर नहीं कर सकते। इन्हीं औरतों को जो नेक तरीन औरतें हैं जन्नत में, उन नेकियों की वजह से उनको ऐसा कर दिया जाएगा कि कोई हूर भी उसका मुकाबला नहीं कर पाएगा। दुनिया की वो औरत जो नेकी की जिंदगी गुजारती है, बुराई से बचती है और अल्लाह की फरमाबरदारी करती है, अल्लाह उसके हुस्न जमाल को अपना दीदार कराकर ऐसा बढ़ा देंगे कि दुनिया की कोई औरत तो क्या, जन्नत की हूर भी उसका मुकाबला नहीं कर पाएगी। जबकि जन्नत की हूरों की खूबसूरती का तसव्वुर भी नहीं किया जाए, आदमी ख्याल भी करना चाहे तो नहीं कर सकता। तो वहां की उन नेमतों को पाने के लिए यहाँ कंट्रोल करना पड़ता है, यहाँ बुराई से बचना, यहाँ हराम देखने से, हराम सुनने से, हराम खाने से बचना पड़ेगा, जब भी वो आला नेमत यहाँ से। मैं ये अर्ज कर रहा था कि ये महीना जो 11 महीने के बाद आता है, वो इबादत जो इस्लाम की एक अहम तरीन इबादत है रोजा, वो बंदे को अल्लाह ताला दे रहे हैं। तो अल्लाह ताला ये जानते हैं कि मेरा बंदा कमजोर है, मेरा बंदा आजिज है, मेरा बंदा दुनिया में फंसा हुआ है, मेरे बंदे को बहुत से अलायक लगे हुए हैं। कहीं ऐसा ना हो कि मेरा बंदा ये 11 महीने के बाद आने वाली फर्ज इबादत को, जो बड़े दर्जात इसको दिलाने वाली है, अपने अंदर बड़ी बरकतों और रहमतों का प्रोग्राम रखती है, कहीं ये बंदा इस महीने को जाया ना करे और उनकी नेमतों से, उसमें जो नेमतें बरस रही हैं, कहीं महरूम ना रह जाए। तो गवर्नमेंट ऑफ इस्काय ने कुछ इंतजाम किए, कुछ सेफ्टी की है, कुछ ऐसी ऐसे प्रोग्राम किए हैं कि ताकि इंसान इस बरकत के महीने की नेमतों से महरूम न रह जाए, उसके लिए खुद ही कुछ नज़्म। अगर दुनिया के बादशाहों के यहाँ या गवर्नमेंट में कोई अहम बात होने वाली हो तो कैसे प्रोग्राम होने लगते हैं, पुलिस की दौड़ भाग शुरू हो जाती है, मिलिट्री लग जाती है और सफाई शुरू हो जाती है कि भाई फुला साहब आ रहे हैं, दौड़ भाग होती है नहीं होती। तो रमज़ान आ रहा है, रमज़ान एक मुतबर्रक महीना है, उसमें एक प्रोग्राम गवर्नमेंट चलाने वाली है आसमानी गवर्नमेंट, तो उसने कुछ उसके लिए नज़्म किए हैं ताकि इंसान उसकी बरकतों से महरूम न रह जाए। वो नज़्म क्या है, कुछ खुसूसी नज़्म की है। वो नज़्म क्या है, वो नज़्म एक तो ये है कि इंसान के रोजे को शैतान बिगाड़ सकता, खराब कर सकता है, तो इमरजेंसी नाफिज करती है एक महीने के लिए। बड़े बड़े इमरजेंसी जब कोई गवर्नमेंट लगाती है तो बड़े बड़े लीडर सलाखों के पीछे कर दिए जाए, बंद कर दिए, वो ना कोई बयान दे सकते, ना पब्लिक में आ सकते, ना कोई पब्लिक जलसा कर सकते, ना पब्लिक को बहकाने के लिए कोई कन्विंसिंग कर सकते, वो कुछ भी नहीं कर सकते। चूंकि अंदर गवर्नमेंट जानती है कि ये अगर बाहर आएंगे तो गड़बड़ होगी, इमरजेंसी लगा और बिना मुकदमा चलाए अंदर दुनिया चीफ से कह रहे भाई ये क्या कर रहे हो, ये तो तुम्हारा बड़ा लीडर था, इसने तो ये किया था, वो कुछ नहीं सुना जाता, अंदर कर देते कि भाई मुल्क में अमन अमान के लिए इस वक्त जरूरी है कि इनको अंदर कर दो। जितने भी है www.attableague.com the revival of iman, किसी और के लिए नहीं कि नमाज मेरे लिए है, हालांकि नमाज भी अल्लाह के लिए है, हज भी अल्लाह के लिए है, कुरान भी अल्लाह के लिए पढ़ रहे हैं आप, ज़कात भी अल्लाह के लिए दे रहे हैं, गैर अल्लाह के लिए तो जायज ही नहीं, जायज ही नहीं है गैर अल्लाह का रोजा रखना, गैर अल्लाह का हज करना, वो तो सारी इबादत अल्लाह के लिए होती। फिर रोजे के लिए क्यों कहा गया मेरे लिए, इसलिए रोजे का पता सिवाय खुदा के किसी को नहीं। आप बैतुल खला में जाके एक लोटा पानी पी लें, कौन देख रहा, कौन देख,
आपका रोजा है या नहीं किसी को पता नहीं है सिवाय आपको और आपके खुदा। और इबादत है तो सबको मालूम, नमाज पढ़ने आप आते हैं नहीं आते, जकात आप देते हैं नहीं देते, हज में आप गए हैं नहीं गए, कुरान पढ़ने आप बैठे हैं नहीं बैठे, जिक्र आप कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, तस्बीह आपके हाथ में है या नहीं, यतीम के सर पे आप हाथ दे, वो तो सारे अमाल नजर आते हैं, एक दूसरा देखता है। रोजा ही एक ऐसी इबादत है कि सिवाय खुदा के कोई नहीं, वो ही जानते हैं इसका रोजा है, वरना तो रोजा आप ऐसे तोड़ सकते हैं कि कोई भी ना देखे, आप किसी को पता ही नहीं चल सकता आप रोजा तोड़ना चाहते हैं तोड़ सकते, उसी के डर से आप नहीं खाते और नहीं पीते उतने घंटे, तो वो चूंकि उन्हीं की निगाह में है तो वो कहते हैं कि मेरे लिए तो ये इबादत है जिसको सिवाय मेरे कोई नहीं जानता, मेरे बंदे ने हलाल चीजों को सिर्फ मेरे कहने से छोड़ दिया, मेरे बंदे ने अपनी तभी जरूरत को जो बहसियत इंसान होने के लिए उसके लिए लाजिम थी खाना पीना उसने मेरे लिए छोड़ा है, लिहाजा मैं खुद अपने हाथ से रोजेदारों का इनाम तकसीम करूंगा, जैसा कि बहुत खुसूसी लोगों को ही प्रेसिडेंट ऑफ कंट्री इनाम बांटते हैं, अल्लाह खुद उनको इनाम बांटे। कितने खुशकिस्मत होंगे वो लोग जिनको अल्लाह के हाथ से इनाम मिलेगा वो रोजदार। ये एक ऐसा शर्फ है, एक ऐसा इम्तियाज है, एक ऐसी खुसूसियत है कि किसी इबादत को हासिल, और बल्कि बाद रिवायात में तो लफ्ज इससे भी ऊंचा है कि अल्लाह ने यूं फरमाया आना हो जिजा भी ही। उसके बदले में मैं खुद बंदे को दे दूंगा, अपने आप को दे दूंगा, मैं उसका हो जाऊंगा, किसी का महबूब ये कह दे कि मैं उसका हो गया, वहां अल्फाज ये है कि अल्लाह यूं फरमाते हैं कि मैं खुद उसका हो जाऊंगा, जब अल्लाह हमारे हो गए फिर क्या, फिर तो पानी पूरी दुनिया हमारे, अल्लाह हमारे हो गए तो पूरी दुनिया हमारी है, महमूद है। बादशाह गुजरे हैं, उनका एक परवरदा गुलाम था अयाज, एक मरतबा बहुत सी बेहतरीन बेहतरीन चीजें रखी हुई थी, तो महमूद ने अपने सारे गुजरा से जो उस वक्त हॉल में मौजूद थे कहा भाई देखो ये चीजें इसमें रखी हैं, आज हम बहुत खुश हैं, जिसको जो लेना हो ले, इनाम है बट रहा। चुनाचे हर एक ने अच्छी अच्छी चीज अपनी पसंदीदा उठा ली, और अयाज ने कुछ भी नहीं उठा, सिर्फ बादशाह के कंधे पे हाथ। बादशाह ने कहा कि भाई तुमने सबने लिया, तुम भी कुछ ले लो, पसंद कर लो, आज हम सखावत पर उतर आए हैं, इनाम बांट रहे हैं। तो उसने कहा कि हजर मैंने तो एक ऐसी चीज ले ली है कि ये सब चीजें उसके साथ थी, काबू किया था मैंने आपको, जब आपको ले लिया तो ये सारी चीजें तो ये इन्होंने तो जो ले ली वही ले ली, मैंने तो ऐसे शख्स को ले लिया कि सारी चीजें मेरी, तो जिसे खुदा मिल गया, खुदा खुद कह रहा है कि मैं अपने आप को उसे दे दूं, तो जिसकी अल्लाह हो जाए उसकी किस्मत का क्या कहना। ये अल्फाज इस्लाम की किसी इबादत के बारे में जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह की तरफ मंसूब करके इरशाद नहीं फरमाए, ये खुसूसियत है रमजान के रोजों की कि उसको अगर एहतमाम से रखा जाए, ये फजीलत कि ये अल्लाह ही उसके हो जाए और अल्लाह उसे मिल जाए, वो अल्लाह का हो जाए और अल्लाह अपने हाथ से उसको इनाम दे, ये एक और फजीलत रोजे की सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए हमें मालूम हुआ कि रोजे के तहफ्फुज के लिए कि वो बिगड़े नहीं और बंदा उसका एहतमाम करे, वो सोचने पर मजबूर हो जाए, उन्होंने खुद ही इसका इंतजाम फरमा रखा, भाव बढ़ाया तो खुद ने, शैतानों को बंद किया तो खुद ने, रात में ऐलान कराया तो खुद ने, जन्नत सजाई तो खुद ने, और इनाम के लिए जो बशारत दी है वो भी अल्लाह ने। मालूम हुआ गवर्नमेंट खुद लगी हुई है इस बात में कि रोजे का तहफ्फुज हो, ऐसा ना हो कि रमजान जाय हो जाए, रमजान जाय ना हो जाए, ये बड़े मुतबर्रक औकात हैं, इनको ये जाय ना, और रमजान की अहमियत को बढ़ाने के लिए, उसके सवाब को बढ़ाने के लिए उन्होंने कुछ एक्स्ट्रा प्रोग्राम भी दे दिए हैं ताकि बंदा अपनी तरफ से खुदा जाने क्या सोचे और क्या करे। उन्होंने खुद एक निजाम दे दिया है जो निजाम ऐसा है कि पूरे महीने चल रहा है,
بلکہ روزوں سے پہلے شروع ہو جاتا ہے اور وہ نظام ہے تراویح. تراویح کا نظام ہے. آپ دیکھتے ہیں روزانہ آپ نماز عشاء کی پڑھ کے چلے جاتے تھے, لیکن جب سے رمضان کا چاند دکھا ہے 20 رکعتیں ایکسٹرا چل رہی ہیں جو کسی مہینے میں نہیں چلتے. وہ رمضان کی خصوصیت ہے. اللہ چاہتے ہیں کہ ویسے میں کہتا کہ ذرا زیادہ دیر تک رات میں جاگنا, رمضان کی راتوں کی قدر کرنا, تو معلوم نہیں بندہ کر پائے نہ کر پائے, تو میں خود ایک پروگرام دیے دیتا ہوں, اس کے تحت تو چلے گا. وہ پروگرام یہ ہے کہ تم تراویح پڑھو, اور تراویح کی بھی ایک دو رکعتیں نہیں ہیں کہ ہاتھ ڈر کھا کے چلے گئے. اگر ہم سے کہہ دیا جاتا پڑھ کے چلے جاؤ, تو ہم تو یہ کرتے ہیں کہ علم تراز سے اور ناس تک کی جو چھوٹی چھوٹی صورتیں ہیں اسی میں گٹ پٹ کر کے چلے جاتے. لیکن انہوں نے کہا 20 رکعتیں پڑھی جائیں گی, اور ان 20 رکعتوں میں ایک قرآن مجید پورا اس مہینے میں ہونا ہے, اس سے کم پر ہم راضی نہیں ہیں. زائد تو میں دیکھے تو 3 ختم کرو یا 5 کرو 10 کرو, لیکن سنت ہے کہ ایک قرآن پورا ختم ہونا چاہیے رمضان میں. تو پورا قرآن پڑھو. قرآن مجید میں 540 رکوع, 6666 آیتیں سینٹنسز ہیں, ان کو جب آپ پڑھیں گے تو فی رکعت ایک رکوع بیٹھتا ہے. اگر آپ اس حساب سے پڑھیں تو یہ 540 رکوع کو کہتے ہیں رکوع اس لیے ہے کہ وہ اتنی مقدار ہے, اتنا بڑا چیپٹر ہے کہ اس کو پڑھ کر رکوع کیا جا سکتا ہے. سورہ فاتحہ کے بعد اس کو اتنی مقدار کو پڑھ کر رکوع ہوتا ہے, تو اس کا نام ہی رکوع پڑ گیا. تو 540 رکوع ہیں. اگر ہر رکعت میں ایک رکوع پڑھا جائے, 20 رکوع روزانہ کے حساب سے پڑھے جائیں, تو 27 فیصد کو جا کے قرآن مجید ختم ہو جائے. تو ایک پورا قرآن مجید, دنیا کی کوئی دھارمک کتاب اول سے آخر تک اے ٹو زیڈ دنیا میں کہیں نہیں پڑھی جا رہی ہے. یہ مسلم قوم ہے جس نے اپنے مقدس صحیفے سے وہ دلچسپی لی ہے کہ ایک مہینے تک پوری دنیا کا مسلمان شروع سے لے کر آخر تک اپنی مقدس کتاب کو پوری کی پوری کھڑے ہو کر سنتا. دنیا کی کوئی قوم بھی اپنی مقدس کتاب کو اول سے آخر تک کھڑے ہو کر سنتی نہیں ہے, مسلم قوم کھڑے ہو کر سنتی. خصوصی پروگرام چل رہا ہے, قرآن مجید پڑھا جا رہا ہے, 20 رکعتوں میں پڑھا جا رہا ہے, اور کھڑے ہو کر پڑھا جا رہا ہے, جماعت کے ساتھ پڑھا جا رہا ہے. اس کے ذریعے سے قرآن کو تحفظ مل گیا. آج قرآن محفوظ نہ ہوتا اگر یہ تراویح نہ ہوتی, کون محفوظ رکھتا؟ تراویح میں سنانے کے لیے حافظ پورے سال کوشش کرتا ہے, پورے رمضان کوشش کرتا ہے کہ مجھے وہ محفوظ رہے, اور پھر وہ تراویح میں سینکڑوں آدمیوں کو سنا کر کہتا ہے اے مسلم قوم تصدیق کرو کہ میں حافظ ہوا تھا, میں نے بھلایا نہیں, دیکھو مجھے یاد ہے یا نہیں, تم تصدیق کر دو. سال بھر میں ایک مرتبہ مجھے تم رینو کر دیا کرو کہ ہاں ہم نے تصدیق کر دی کہ حافظ صاحب آپ کو یاد, ہم نے سن لیا آپ کا قرآن. اگر وہ ایک آیت غلط پڑھے آگے پیچھے کرے تو 40ویں صف میں ایک فقیر کا لڑکا بھی کھڑا ہو وہ بھی اس کو لقمہ دے سکتا ہے کہ صحیح کریے, ریپیٹ کریے, غلط نہیں پڑھ سکتے آپ. چاہے آپ بادشاہ کے لڑکے کیوں نہ ہو, قرآن غلط پڑھو گے تو ایک فقیر کا لڑکا بھی آپ کو بتا دے گا اور وہ یہ کہے گا کہ صحیح پڑھو. آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ میں بادشاہ کا لڑکا ہوں, آپ نے مجھے کیوں بتایا. آپ چاہے بادشاہ کے لڑکے ہوں یا اللہ کی کتاب ہے, آپ غلط نہیں پڑھ سکتے. سال میں ایک مرتبہ دنیا کے حافظ تمام مسلم قوم سے یہ تصدیق لے لیتے ہیں کہ ہم نے قرآن کو بھلایا نہیں ہے. اے لوگو خدا کے یہاں گواہ رہنا کہ میں نے قرآن حفظ کیا تھا, دیکھو پورا قرآن میں نے تمہیں رمضان میں سنا تھا. اگر رمضان میں سنانے کی یہ ترتیب نہ ہوتی تو حافظ حفظ ہی نہ کرتے, وہ تو سنانے کے لیے حفظ کرتے, اور اگر کرتے بھی تو کیا پتا کہ یاد رکھا یا نہ رکھا. نماز میں کتنا پڑھا جاتا ہے, تھوڑا سا پڑھ لیا ہو گئی نا نماز, تو 30ویں پارے کے ارد گرد گھومتی رہتی ہے, اسی میں ساری نمازیں ادا ہو جاتی. پورا قرآن کون پڑھتا؟ یہ رمضان کی برکت ہے. اس میں ایک ایکسٹرا پروگرام چل رہا ہے جس کے تحت پورے قرآن کو تحفظ مل گیا. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا کرتے تھے کہ اللہ تعالیٰ حضرت عمر کی خبر کو منہ سے بھرے کہ اس نے جماعت کے ساتھ تراویح کو مشروع کر کے قرآن کے تحفظ کا اور ایک مسجد میں نورانیت کا انتظام کر دیا. اس وقت تک لوگ تھوڑے تھوڑے گروپ میں پڑھ لیا کرتے تھے. حضرت عمر نے کہا کہ نہیں, ایک قاری کھڑا کر کے سب اس کے پیچھے پڑھو, سب اس کے پیچھے پڑھو. یہ ایک ترتیب قائم کی.
आज पूरी दुनिया की मसाजिद में कुरान मजीद पढ़ा जा रहा है, सुना जा रहा है और उसके तहफ्फुज़ का एक सामान होगा। और इसी पे बस नहीं किया, 11 महीने से वितर खामोश पड़े हुए थे, तना तना पड़े जा रहे थे और सिलोली पड़े जा रहे थे, जमात से नहीं पड़े जा रहे थे, जोर से नहीं पड़े जा रहे थे, रमजान में वो भी बोलते हो, वो भी जमात से पढ़े जाने लगे, जोर से उसमें किरात होती है। तो जब 20 रकात के साथ 3 रकात वितर को आप मिला लेंगे तो 23 रकात हो, 23 रकातों में थोड़ा थोड़ा कुरान मजीद रोजाना 1 महीने तक पढ़ा जा रहा है। ये कुरान मजीद के नुजूल का मेमोरियल, ये उसकी सालगिरह, ये उसकी यादगार है, ये उसके नुजूल की एक झलकी है, उसकी एक झांकी है, उसकी एक तिमसाल है, उसकी एक मिसाल है। जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 40 साल के बाद नबुव्वत मिली और उसके बाद ने कुरान लोगों को सुनाया। नबुव्वत नहीं आई थी तब तक कुछ भी नहीं था, कुछ नहीं सुनाया था। हुजूर मोहम्मद इब्ने अब्दुल्ला थे, लेकिन जहां रिसालत पर अपॉइंटमेंट हुआ हुजूर मोहम्मद रसूलुल्लाह और उनकी हर बात रिकॉर्ड की जाने लगी। तो 23 साल में कुरान मजीद थोड़ा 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 नाजिल हुआ है और 23 साल में मुकम्मल हो गया। तो इकट्ठा नाजिल नहीं हुआ तौरात की तरह, इकट्ठा नाजिल नहीं हुआ इंजील की तरह, कुरान मजीद तो थोड़ा थोड़ा 23 साल की लंबी मुद्दत में नाजिल हुआ है। तो रमजान के महीने में ईशा की नमाज के बाद 23 रकातों में 20 रकातें तरावी की और 3 रकातें वितर की, 23 रकातों में थोड़ा थोड़ा कुरान मजीद इमाम के जरिए से सुनाकर मुसलमान ऐलान करता है कि लोगों इस तरह 23 साल में थोड़ा थोड़ा कुरान मजीद नाजिल हुआ था, उसकी एक झलकी, उसकी एक झांकी, उसकी एक मिसाल रोजाना हम ईशा के बाद पेश कर। अगर किसी को ये देखना हो कि 23 साल में कैसे कुरान थोड़ा थोड़ा नाजिल हुआ तो वो देखे रमजान में आकर कि 23 रकातों में जो रमजान में तरावी के बाद पढ़ी जाती है, तरावी और वितर की शक्ल में ईशा की नमाजों के बाद पढ़ी जाती है, वो एक मिसाल कायम करती है। इस तरह 23 साल में थोड़ा थोड़ा कुरान नाजिल हुआ है, ये उसकी मेमोरियल और यादगार हम मना रहे हैं। ये रमजान की खसूसियात है जो और महीनों को हासिल नहीं है। कैसी अहम इबादत उसके जरिए से हमें मिल गई है। और अजीब बात है कि वो 30 रकातें पढ़ने का बुखार सा चढ़ता है कि मर गए, दिन भर का रोजा नमाजें तिलावत और अभिशाप पढ़ के छुट्टी हो जाती थी 11 महीने। ये महीना अजीब आया, लोग कह रहे हैं बरकतों वाला महीना, काकी बरकतों वाला महीना है, टाटिए गोल हो जाते हैं बरकतों वाला महीना। अब 20 रकातें पढ़ने खड़े हो जाओ, कैसे पढ़ें? तो उनको पढ़वाना भी आता है, वो जानते हैं मेरा बंदा कितना कमजोर है, आजिज है, पैर दुखने लगे होंगे, दिन भर का रोजा रखा है, इसको 20 रकातों के लिए हम बुलाए कैसे? तो उन्हें बुलाने की तरकीब भी आती है, जैसे माँ बच्चे को स्वीट का लालच देके बुलाती है, नहीं लो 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 देखो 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 मुट्ठी में, आ जा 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 जा, और वो जब आ गया तो कल लोटा उठा के मारा, बुलाया स्वीट के बाद स्वीट की बात करोगे, आ जाओ स्वीट देंगे तो वो आ जाएगा, फिर जो चाहे काम ले लो, बाजार चले जाओ, हरा धनिया ले आना, मिर्ची ले आना, वैसे आके कहते आ जाओ तो मैं बाजार भेज रहा है काम के लिए, तो आता नहीं। अल्लाह भी जान रहे हैं दिन भर का रोजा रखा है, थक चुका है, अब ये कैसे इस चतरावी पढ़वा है, नहीं पढ़वा तो रात जाहिर हो जाएगी, ऐसी कीमती रात है, इसकी नेकियों को ये क्या समझे, बुद्धू समझ नहीं रहा कि इस वक्त कितनी करेंसी मिल रही है, तो इसको कैसे बोला? तो प्यार से बुलाया। कैसे बुलाया? कि लोगो राहत वाली, आराम वाली, सहूलत वाली नमाज पढ़ने आ जाओ। आदमी सोचा कि यार आराम वाली, राहत वाली, सहूलत वाली, अगर यूं ऐलान किया जाता कि मशक्कत वाली, दिक्कत वाली, टाटिए गोल करने वाली नमाज पढ़ने के लिए आ जाओ तो कौन आता? कोई आता भाई? मशक्कत वाली, दिक्कत वाली, अपन शरीर पड़ जाते, हम तो रोजा ही रखे हो चुके, अब क्या पढ़ेंगे? तो यूं नहीं बुलाया, यूं कहा आराम वाली, राहत वाली, सहूलत वाली नमाज पढ़ने के लिए आ जाओ। तो लोग दौड़ के आ गए, सहूलत वाली नमाज पढ़ने में क्या है? और यहाँ जब आ गए तो कहा है सहूलत साहब, आपने तो सहूलत वाली को बुलाया था। कहा कि सहूलत वाली तो है, इसका नाम है तरावी, तरावी प्लूरल है तरवीये का, तरवीये के माना आते हैं रेस्ट, आराम वाली नमाज, नाम ही उसका आराम वाली नमाज रखा है तरावी, मशक्कत वाली नमाज नहीं है, उसका नाम है तरावी, तरावी के
बनाते आसानी वाली, सहूलत वाली, आराम वाली नमाज। अरे भैया इसमें आराम का चार रकात पे आराम मिलता नहीं है, चार रकात पे आराम कर लेते, इसीलिए उसको तरबिया कहते हैं, वो आराम वाली नमाज। पांच मरतबा आपको रेस्ट मिलती हर चार रकात के बाद आराम, हर चार रकात के बाद आराम है नहीं आराम, चाहे वो दो सेकेंड का हो। आप चार रकात के बाद चार रकात जितने में पड़ी गई उतना में रेस्ट ले सकते, शरण इजाजत है। वो तो हमें जल्दी पड़ी हुई है तो हम तो जरा नहीं जल्दी से उठ जाते, वो एक जाब्ते का आराम कर लेते हैं, हमें तो बाद का आराम चाहिए, ये बीच बीच के आराम हमें नहीं चाहिए। लेकिन उस नमाज का नाम है आराम वाली नमाज। क्या आराम वाली नमाज पढ़ने आ जाओ, जब पूछा हजरत आराम पाया आपने तो आराम का नाम दिया था, कह देखो चार रकात के बाद एक आराम, चार रकात के बाद फिर दूसरा आराम, तो ये तो पांच आराम है, पांच चौक बीस, और कितने आराम चाहिए, आराम वाली हुई या नहीं हुई। इसलिए वो चार रकात के बाद जो बैठता है उस पर अभी तरबियत के, तरबियत के माने आते हैं राह, तो चूंकि उसका नाम ऐसा रखा कि लोग आ गए। अगर नाम उसका तरावी न रखते, कोई और मशक्कत वाला, दुश्वारी वाला, मेहनत वाला, बीस रकात वाला अगर नाम रखते तो कोई नहीं आता। मालूम है उनको काम लेना भी आता है, वो जानते हैं कि बच्चा कितना कमजोर है, इंसान कितना कमजोर है, आजिज है, उससे काम कैसे लिया जाए, तो प्यार के अंदाज में काम लिया। वो जान रहे हैं कि रमजान की रातें बड़ी कीमती हैं, उसमें फोन बड़ी जल्दी लगता है, ऐसी ऐसी रात है कि इसकी नेकी अगर इससे छूट गई तो बहुत बड़ा खसारे में पड़ जाए, इसको तो मुझे जगाना है। अल्लाह को तो अब कैसे जगाए, तरावी पढ़ के तो ये लूज हो चुका, अब क्या जागेगा, अब नहीं जाग। अब अगर ये कहें कि ताजुद को उठ जाना, कुरान पकड़ने के लिए उठ जाना, नमाज पढ़ने के लिए उठ जाना, तस्बीह पढ़ने के लिए उठ, कोई नहीं उठता, बहुत तस्बीह पढ़ लिया, अब हमसे नहीं उठा जाना। तो उन्होंने नाम क्या रखा, कहा कि कस्टर्ड खाने के लिए उठ जाना, पराठा खाने के लिए उठ जाना, अंडा खाने के लिए उठ जाना, चाय पीने के लिए उठ जाना, जो सिगरेट का आदमी है सिगरेट पीने के लिए उठ जाना, सब उठ जाते। अगर सहरी ना होती और ये कहा जाता तहज्जुद को उठ जा, कुरान पढ़ने, कोई उठता नहीं, उठता उन्होंने सहरी रखा। वो जानते हैं कि खाने के लिए उठ जाए, खाना एक ऐसा लालच है कि उठ जाएगा, वो ये सोचेगा कि अच्छा इस वक्त खा लो, दिन में प्यास नहीं लगेगी, भूख नहीं लगेगी, सिगरेट नहीं लगेगी, चाय नहीं लगेगी, इस्तंजा सही हो जाएगा, आखिर आखिर में खा लो, इस बहाने से उठ गया। और जब उठ गया तो जाहिर है उठेगा तो उठने की दुआ तो पड़ेगा, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अहयाना बादा मा अमातना व इलैहिन नुशूर, आपने रात के उस हिस्से में उनका नाम ले लिया, वही चाह रहे। उठने के बहाने, खाने का बहाना देकर उठाया। सहरी की फजीलत जिक्र की, जब बरकत वाला खाना है, हुजूर ने उसे मसरूर करार दिया है, ये खुद के रोजे में सहरी नहीं थी और तुम्हारे रोजे में सहरी है, और तुम सहरी खाया करो, और ये करो वो करो, चाहे पानी का एक घूट पी लो, तुम पीने के लिए उठ जाना, तो खाने के लिए कौन नहीं उठेगा, उठ गए, उठ जाएंगे तो वो चाह क्या रहे कि उस वक्त में जो अहम तरीन टाइम है जरा मेरा नाम ले, तो सो के उठेगा, सोने की दौरा पड़ेगा, अच्छा नहीं पड़ेगा मत पढ़, कोई के सलाम का जवाब तो देगा, कोई कहेगा सलाम करो तो कहे वालम सलाम, तो सलाम तो अल्लाह का नाम है, नाम हो गया उसे। अच्छा ये भी नहीं करेगा तो खाने बैठेगा तो बिस्मिल्लाह तो पड़ेगा, जब बिस्मिल्लाह रहमान रहीम पड़ा, अल्लाह के तीन नाम आ गए, दो सिफाती नाम और एक जाती नाम, और कुरान की एक आयत है, वो चलो इतना ही कर लिया। तो उस मुतबर्रक वक्त में, उस मुतबर्रक वक्त में अल्लाह का नाम ले लिया, यही वो चाहते। और फिर ये तो निखट्टू लोगों का काम है कि इतने पे इक्तिफा हो, जो अल्लाह के बंदे हैं वो तो सोचते हैं जब उठी गए वजू कर लिया, हाथ मुंह धो लिया, चलो दो रकात पढ़, या अब सुबह हमारी फजर चली जाएगी, अब सोने से क्या फायदा, चलो मस्जिद ही चले, अरे अब सोने से क्या फायदा, चलो कुरान पढ़ने बैठ जाए, तो उसकी वजह से फजर भी मिल गई, कुरान भी पढ़ लिया, तहज्जुद भी पढ़ लिया। अगर वो खाने को ना उठा होता तो ना तो फजर मिलती जमात से, और ना मस्जिद में आना नसीब होता, ना तहज्जुद नसीब होती, दिन भर का थका ऐसा थ्रेसर चलाता, खर्राटे लेके सोता आराम से। लेकिन वो जानते थे कि बंदा मेरा कमजोर है, मुझे इसको जगाना है, तो मैं इसे सहरी के बहाने उठाता। वो तो बहाना करते ऐसे, जैसे एक माँ बच्चे से, एक बाप बच्चे से काम लेता है, पुचकार पुचकार कर, पुटा पुटा कर, ऐसे वो काम लेते। उन्हें मालूम था कि एक महीने के रोजे मैं इन पे फर्ज कर रहा हूँ, अगर वो कहते कि एक महीने के रोजे, 30 दिन के रोजे, तो 30 का लफ्ज ही सुन के जान निकल जाती है, अल्लाह 30 दिन के। तो उन्होंने रोजों को बुलाया कैसे मालूम, यूं बुलाया, अय्यामा मादूदात, अय्यामा मादूदात, आजा आजा थोड़े दिन, थोड़े दिन, थोड़े दिन, मादूद का थोड़े दिन, आ जाओ आ जाओ। और जब आ गए तो कहा, मन शायद इनको इशारा पलिया से,
जो रमजान के चांद के पूरे महीने का रोजा रखना है। बुलाया था थोड़े थोड़े कहकर काम करेंगे, जो ऐसा प्यार करता है, वो जानते हैं कि मेरा बंदा एक इबादत ले दे के आई है, कहीं उसको बिगाड़ ना दे, उसको बिगाड़ ना दे, खराब ना कर दे। उसका सामान भी उन्होंने खुद ही ऐसा कर रखा है कि वो बिगाड़ ना सके। देखा है बहुत से लोग ना आठ की नमाज पढ़े ना खाट की नमाज पढ़े, वो सिर्फ 360 की नमाज पढ़ते, जुमे की भी नहीं पढ़ते, जनाजे की में भी नहीं जाते, सिर्फ ईदैन की नमाज पढ़ते। अल्लाह जान रहे थे कि देखो इसने ना तो रोज की नमाज ना डेली पढ़ी, ना जुमे की पढ़ी, ना कोई और नमाज पढ़ी, ले दे के अब ये साल भर की एक नमाज आई है, इसमें ये आया। बहुत से लोग ऐसे हैं, बाधित कहते हैं कि अगर औरतों के चढ़ाने का डर ना होता तो ईद को भी ना जाते। औरतें कहेंगी कम बगा सब गए हैं वहां, तू यही बैठा। वो कोई सा नमाज नहीं पढ़ते थे, बीवी ने कहा तो नमाज पढ़ना जाकर मुझे आती जाती तो है नहीं, मैं कैसे जाऊंगा, कारे जाओ कारे भैया कैसे जाए, आती तो नहीं है, तो कहा जाओ जैसे सब करे वैसे तुम कर लेना। तो वो आया सब में खड़ा हो गया मेहरबान से, अब एक साल को कुछ खुजली लगी तो उन्होंने यूं यूं ऐसे किया, वो ये समझा कि नमाज में ऐसे करना भी फर्ज होगा, जरूरी होगा। बीवी ने कहा था जैसे सब करे तुम करना, ये बराबर वाला यूं कर रहा है, तो ये था वो स्टंडा तगड़ा, जब उन्होंने देखा ये यूं करता है उसने भी यूं किया, पूरी सब बुला। लोगों ने कहा भाई ये क्या किया, कहा हमें कहा था कि जैसे सब करें वैसे करना, हमारे पड़ोसी ने यूं किया, मैंने भी यूं कर दिया। अब तुम लोग तो नमाज पढ़ पढ़ के दुबले पड़ गए, एक ही झटके में चले गए, गुनाह खा ली। तो अल्लाह ताला जानते थे कि ये साल भर की नमाज पढ़ने ईद के दिन आया, इसका कोई ठिकाना नहीं, ले दे के पूरे साल में 360 दिन में दो रकात पढ़ने आया, उसमें भी दुकान सोचेगा, सिवैया सोचेगा, गोश्त सोचेगा, और जाने क्या क्या प्लान सोचेगा, ये दो रकात भी खराब हो गई तो पूरा साल चौपट। तो इसको कैसे मैं एडजस्ट रखूं कि इसका जहन इधर उधर ना जाए, ये कम से कम साल भर की ले दे के दो रकाते हैं, उसको तो तवज्जो खुशू और एडजस्ट होकर और पूरे इन्हमाक के साथ पढ़ ले, वरना ये भी गई। तो उन्होंने नमाज का सेटिंग ऐसे किया है कि ईद का नमाजी इधर उधर तवज्जो ले जा ही नहीं सकता। ईद के नमाजी और मुहर्रम के गाजी अपना काम दूसरे को देख देख के करते, उन्होंने नमाज की सेंटिंग ऐसे की है कि बंदा इधर उधर जा ही नहीं सकता, नमाज को जाया नहीं कर सकता, खुशू पौत नहीं हो सकता, इसलिए ईद की नमाज में 6 तकबीरें जायद कर दी, 2 पिछली में और 3 तकबीरें पिछली रकात में और 3 पहले, और नियाज बांधने के बाद अल्लाह अकबर। अब इधर उधर दिमाग जाता तो जाए कैसे, इसलिए कि एक तकबीर और कहना है, कहीं बांध लो कहीं छोड़ दो कहीं बांध लो, तो उसे फिक्र लगी है कि पता नहीं कितने में बांधे कितने में छोड़े, आगे वाले बाजे तो दूसरी तीसरी साफ में खड़े होते कि भैया आगे वाले को देख देख के करेंगे, कुछ मिस्टेक हुई तो बच्चे हंसेंगे कि दादाबाजी को नमाज पढ़ने नहीं आ रही, ये कैसा है, ऐसा होता है कि नहीं। तो बच्चे बच्चे जानते हैं, बड़े नहीं जानते। वो कोई जमात कहीं गई हुई थी तो कोई बुड्ढा था, बुड्ढे से पूछा जमात वालों ने कि आप तो बहुत बड़ी उम्र के हैं, 70-75 के हो गए, आपने तो इस्लाम का बहुत अमल किया, आपको सब कुछ आता होगा, तो आप हमें जरा, हमें तो कुछ आता नहीं है, हमारी इस्लाह फरमाए ये करें वो करें, उनकी टेक्निक है कि हम तो इस्लाह के लिए आए, हमें कुछ आता नहीं है, तो आप ये बताओ कि गुसल में कितने फर्ज। तो वो बुड्ढे को कुछ पता वता तो था नहीं, उन्होंने सोचा ये मैं कहाँ फंस गया, जमात तो उसने पैसे लगा दिए कि आपके 10। तो जमात वालों ने कहा कि जरा बड़े मियाँ सोच समझ के कहो, शायद आपने गफलत से कह दिया, जरा सोच के कहो। उसने सोचा कि 10 तो नहीं कह रहे हैं ये कि 10 नहीं, उसने कहा 15। तो उसका छोटा सा बच्चा कहीं मक्ता मक्ता में पढ़ता था, उसे उस्तादों ने सिखाया होगा कि गुस्ल में जो है वो 3 फर्ज हैं, उसे याद था, उसने चुपके से चिमक चिपट के और दादाबाजी से कहा कि दादाबाजी 3 कह दो 3 कह दो 3 कह दो, तो उसने कहा चुप बैठ, 10 पर राजी नहीं हुआ, 15 पर राजी नहीं हुआ, 3 पर राजी हो जाए। बड़ा है कहने वाला कि 3 कह, अरे 15 तक मैंने कहे तो नहीं ले, राजी नहीं हो रहा इस पर, ये 3 पर राजी हो जाए, उल्टा लौटा। तो पता कुछ होता नहीं है तो दूसरों को देख के कर, शरीयत ने कहा कि हम इसे जाए, हमारा प्यारा बंदा है, हम जाए नहीं होने देंगे। 3 तकबीरें शुरू में लगा दी तो वो पहली रकात में स्टिक रहता, अब पहली रकात पढ़ के सोचता कि चलो पीछा छूटा, अब आराम से रहे, अब दुकान का सोचेंगे, खेत का सोचेंगे, तो सोचेंगे कैसे, अभी दूसरी रकात आ रही और दूसरी रकात में वो तकबीरें पहले नहीं है कि पहले कह के फरागत हो गई, अब जो देखे करता रहेगा नहीं, उन्हें आखिर में रखा, जाएगा कहां,
इधर पहली रकात में पहले रखी वो तीन तकबीरें जो जायद है ईद में, और दूसरी रकात में बाद में रखी, तो वो उन तकबीरों की फिक्रों में बिल्कुल स्टिक ऐसे खड़ा रहता है, सामने देखता रहता है कि कहीं गड़बड़ी तो नहीं हो रही। तो कम से कम दो रकातें पढ़ने आया था तो वो अच्छी तरह तो पढ़ के, नहीं पढ़ी आठ की खाट की तो 360 की तो सही पढ़ के। तो वो जो प्रोग्राम और सेटिंग करते हैं उसमें हमारी कमजोरियों का, हमारी बेफिक्रियों और गफलतों का उन्होंने खुद इलाज कर, वो वैसा ही प्रोग्राम देते हैं कि जिससे बंदा स्टिक होकर उसको पूरा करे। तो मैं ये अर्थ कर रहा था कि रमजान में चूंकि उसकी एक खसूसियत थी और एक बहुत बड़ी इबादत जो 11 महीने के बाद आ रही थी, तो गवर्नमेंट ऑफ इस्काई ने उसके साथ दिलचस्पी ली और उसके लिए ऐसे इंतजाम किए हैं कि शैतान हमारी इस इबादत को बिगाड़ ना सके। इतना बड़ा सवाब उस पर मुतयन किया, ऐसी ऐसी इबादतें उसमें सेटअप की कि खुद रात का जागना हो जाए, इधर का हिस्सा बढ़ा दिया तरावी पढ़ाकर और उधर का हिस्सा मसरूफ कर दिया सहरी के बहाने, तो रात का अक्सर हिस्सा हमारा बेदारी में और अल्लाह की याद में मसरूफ हो गया। ये उनका करम है, अगर हम पे छोड़ दिया जाता तो हम तो ये कहेंगे जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके और तोहफ़े में इस्लामी इबादत हमें मिली हैं और उन इस्लामी इबादत के जरिए आखरत की करेंसी कमाने का हमें मौका मिला है। हमको चाहिए कि दुनिया की कंपटीशन में लगे हैं, हम आखरत के कंपटीशन में लगे हैं, वहाँ की नेमतों को हासिल करने की कोशिश करें, मरने से पहले वहाँ की करेंसी का स्टॉक कर ले और अपने साथ ले जाए। वहाँ की करेंसी आमाल है, दुनिया की करेंसी माल है। तो अगर दुनिया में ज़िंदगी गुजारने के लिए माल की ज़रूरत है और हम मना नहीं करते माल भी कमाओ यहाँ की ज़िंदगी गुजारने के लिए, लेकिन आखरत की ज़िंदगी गुजारने के लिए वहाँ की करेंसी आमाल है, उन आमाल से भी गफलत नहीं बरतना चाहिए। वो अय्याम जिनमें वो करेंसी ज़्यादा मिकदार में थोड़े अमल पर मिल रही हो उसमें आदमी को कंपटीशन करना चाहिए। वहाँ की नेमतें ही कंपटीशन की नेमतें हैं। कुरान मजीद ने जन्नत की नेमतों को गिनाते गिनाते आखिर में कहा वो फिजा लिखा फल तनाफस में तनाफिसून, अगर तनाफुस और कंपटीशन करना है तो इन नेमतों के लिए करो, दुनिया की नेमतों में क्या कंपटीशन करते हो कि फलाँ ने मकान बना लिया हमने नहीं, फलाँ ने ये कर लिया हमने नहीं किया, चलो हराम हलाल छोड़ दिया हम भी उस कंपटीशन में लग जाए, ऐसा मत करो। हलाल जरिए से अल्लाह दे दे तो ठीक है और नहीं दे तो कोई ज़रूरत नहीं है, अल्लाह हमें वहाँ देंगे, हम उनके अमाल में लगे रहें। तो अपने औकात में से वक्त फारिग करके अभी रमज़ान का आधा हिस्सा बाकी है, अभी कुछ नहीं बिगड़ा, अल्लाह ताला से खूब दुआएं करें, तौबा करें और अच्छे अमाल करें, चाहे वो माल खर्च करके हो, रोज़ा रख कर हो, तरावी पढ़ कर हो, कुरान की तिलावत करके हो, तस्बीहात के ज़रिए हो, किसी को नसीहत करके हो, ये सब वो अमाल कमाने के ज़राए हैं। अल्लाह ताला हम सब को रमज़ान की हकीकी कदर करने की तौफीक अता फरमाए और जो बहैसियत इंसान और गफलत के हमसे कोताहियाँ हो जाती हैं अल्लाह ताला अपने फजल करम से उन कोताहियों से दरगुजर फरमाए, हमारे गुनाहों को माफ़ फरमाए। मैंने आप हजरात का बहुत वक्त ले लिया, तरावी के बाद वक्त उठा कमाए इतना कि इतनी लंबी बात की जाए, अल्लाह ताला हमारे बैठने उठने को कबूल फरमाए। जो ज़हमत मैंने लंबा वक्त लेकर आपको दी उसकी मैं माफ़ी चाहता हूँ। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين اللهم ثبتنا على الإيمان وأمتنا على الإيمان واحشرنا يوم القيامة مع الإيمان اللهم نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة اللهم نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا مولانا محمد وآله وأصحابه وأهل بيته وذرياته أجمعين برحمتك يا www.attableek.com The Reviver of Iman